अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो आज फिर हम एक नई वीडियो के साथ आपके सामने टेक्निक शूट चैनल पर हाजिर हो चुके हैं। तो आज हम रिपेयर करने वाले हैं जी टेप एम्पलीफायर, जो कि ट्रैक्टर पर और रशकों पर इस्तेमाल होती है। तो ये दो आईसी हैं और इसके कैपेसिटर और वॉल्यूम सारा ये आपको सेटिंग बताएंगे कि जो आपके आवाज़ का साउंड है वो भी ज़बरदस्त होने वाला है। तो वीडियो को आपने शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखना है। तो ये इसका स्पीकर है जी, इसके ऊपर ये ट्यूटर इस तरह से फिट होगा। तो ये भी रिपेयर किया हुआ है। तो इधर हमने पहले से रिपेयर करके रख लिया था ताकि हमारी जो वीडियो है वो ज़्यादा लंबी ना हो सके। तो ये स्पीकर भी हमने रिपेयर किया है, तो इसकी भी आपको टेस्टिंग चेक करवाएंगे। ये आप देख सकते हैं कि ये हमने बगैर बॉडी के ये हमने केले ऐसी पर ऊपर यूएफ लगाकर तैयार किया है। ये बिल्कुल सादा सी टेप है, मोटरसाइकिल वाली ये हमने तैयार की है, बिल्कुल कोई बॉडी नहीं। ये आप देख सकते हैं इधर। तो आप देख सकते हैं कि ये इधर हमारे पास ये ट्रैक भी है। इधर आप देख सकते हैं कि ये ट्रैक किस तरह आप लगा सकते हैं। ऐसे लिखे हुए हैं जो ट्रांजिशन के नीचे के नीचे लगते हैं। तो दोस्तों, मुकम्मल वीडियो बनाने का तरीका है आपको इसलिए बताना है ताकि आप खुद जो एम्पलीफायर है वो आप तैयार कर सकें। ऐसी को इस तरह रखना है। तो फिर आपने नंबर नोट करने हैं 1 2 3 4 5 6। ये ऊपर ट्रैक पे भी ऐसे में बना हुआ है। तो दोस्तों, मुकम्मल वीडियो बनाने का मकसद इसलिए है कि आप अपनी टेप है वो आप खुद रिपेयर कर सकते हैं। तो ये कुछ कैपेसिटर के वोल्टेज आपको दिखाए जा रहे हैं। इसी की वजह से आप अपने जो कैपेसिटर के वोल्ट हैं वो आप अपने एम्पलीफायर में लगा सकते हैं। तो आप अच्छे से आपका साउंड चलेगा। आप इसी तरह आपने ऐसी को रखना है और इसी तरह आपने नंबर नोट कर कैपेसिटर का। और आपको ये रिपेयर करके बताएंगे और इसका आपको साउंड भी टेस्ट करवाएंगे कि ये इसकी जो इसका साउंड है वो इसका आपको साउंड भी टेस्ट करवाएंगे। रिपेयर के बाद आपको तरीका भी बता देंगे कि सारा आपने ये कैसे इसका इस्तेमाल करना है और कैसे आपने इस एम्पलीफायर को चलाना है। तो जी, इसके जो साउंड के कैपेसिटर हैं वो चेंज करके आपको इसका साउंड भी चेक करवाएंगे और भी इसकी रिपेयरिंग है वो भी आपको बताएंगे मुकम्मल तरीका। ये इसके किट के हैं जी, वॉल्यूम है एक बेस का और ये 3 वॉल्यूम है। ये तीनों आपको फिट करके और इसका साउंड भी चेक करवाएंगे और कैपेसिटर भी लगाकर इसके मुकम्मल जो सेटिंग है वो आपको बताएंगे। जो हमारा स्पीकर है वो देख सकते हैं कि अच्छी तरह वाइंड हो चुका है और इसको हमने ग्लू वगैरह लगाकर जोड़ दिया है। तो नीचे से मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको अब आपको टेस्टिंग करेंगे और इसको हम टेस्टिंग करके आपको बताएंगे। तो जी, हमारे मुकम्मल कैपेसिटर लग चुके हैं। तो आपको जिसकी ये साउंड की प्रॉब्लम है, हमारा साउंड नहीं आ रहा है, ये कैपेसिटर चेंज कर ले तो आपका साउंड बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। लगे हुए थे वो हमने उतार दिए हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये पहले लगे हुए थे कंपनी के। अब हम आपको कैपेसिटरों के बारे में बताते हैं कि पूरी डिटेल बताते हैं कि हम
4440 12 वोल्ट का साउंड के लिए आप ये लगाएं। पहले पॉइंट पे आप लगाएं 50 वोल्ट 47 यूएफ और दूसरे पॉइंट पे आप लगाएं 4.7 यूएफ 25 वोल्ट और तीसरे पॉइंट पे आप लगाएंगे 16 वोल्ट 220 यूएफ या 100 यूएफ ले लें और चौथे पॉइंट पर आप लगाएंगे 25 वोल्ट 47 यूएफ और अगले पॉइंट पे आप लगाएंगे 10 वोल्ट 100 यूएफ और आप 220 भी यूएफ कर सकते हैं। आप साथ ही लगाने ये भी 10 वोल्ट और 220 यूएफ है। तो आप एक ऐसी का तरीका समझ लेंगे तो आप डबल ऐसी वाली भी इसी तरह की आप रिपेयरिंग कर सकते हैं। इसके ये कैपेसिटर है तो आप ये देख लें और ये मैं इसमें कैपेसिटरों की डिटेल वीडियो की लास्ट में आपको दे दूंगा। तो आपने किस तरह ये किस पॉइंट पे आपने ये लगाने हैं, ऐसी को आपने इसी तरह रखना है 40-47। सकते हैं कि जब भी आप रश्के वगैरह में टेप लगाएं तो आप ये कैपेसिटर का ज़रूर इस्तेमाल कर लें। इस कैपेसिटर का नाम है 4700 यूएफ और 50 वोल्ट। ये आप लगा दें और इसके साथ ये भी आप लगा दें 33 वोल्ट 2200 यूएफ। ये है 35 वोल्ट और 2200 यूएफ का है। ये भी आपने साथ इसको दोनों ऐसी लगा हुआ है, उसके साथ आपने सेंटर में इस दोनों को अटैच आपस में कर देना है जो हमारे इस टेप को ऑन करता है। ये करता है 16 वोल्ट 1000 यूएफ का। तो ये आपने कैपेसिटर आपको बताएं तो ये आपने टेप के जो कनेक्शन है किट है माइनस पर लगा देना है और एक लगा देना है आपने जमा पर। जहाँ पर आपने किट को मेन करंट दिया हुआ है ना माइनस और जमा का, यहाँ आपने ये जो कैपेसिटर है जमा माइनस से वहीं आपने ये कनेक्शन कर देने हैं जमा के साथ और माइनस के साथ। जिस तरह की ये आपको दिखाई गई है कि ये जमा है किट का और ये है माइनस, इनके साथ आपने कैपेसिटर को ये अटैच कर देना है इस वाले को। इधर आप जमा के साथ लगा दें और माइनस जो है माइनस के साथ आप बाइटी पे कहीं भी लगा सकते हैं। ये तो एक मरतबा मैं फिर आपको समझा देता हूँ इस कैपेसिटर का आपने कनेक्शन किधर करना है। तो ये देख सकते हैं कि ये वायर आ रही है जी जमा और माइनस की। इधर आपने जो ये मेन करंट आपने दिया हुआ है 12 वोल्ट का, उधर आपने कनेक्शन कर देना है ये जमा के साथ और माइनस के साथ। ये देख सकते हैं कि दोनों वाले लगी हुई हैं मेन कैपेसिटर की। यहाँ ये दो तारों का कनेक्शन किया हुआ है ना, इधर मैं बताता हूँ। ये माइनस है और ये जमा है। इधर आपने मेन तार के साथ लगा देना है। जैसे ये माइनस हो गया और ये जो है मेन करंट के जमा का हो गया, इसी तरह आपने ये कनेक्शन कर देना है। ये देख सकते हैं कि हमारी जो वायरिंग है वो मुकम्मल हो चुकी है, तकरीबन वाली में भी लग चुकी हैं और सारे कनेक्शन कैपेसिटर वगैरह सब कुछ ओके हो गया। तो अब इसकी हम टेस्टिंग करेंगे। स्पीकर में हमने फ़िलहाल डब्बे में यानी कि बास्केट में हमने डाला हुआ है। तो इसको बकायदा ये जो स्पीकर है इस तरह के आप 2 स्पीकर चला सकते हैं। इस टेप पे एम्पलीफायर पे आप 2 स्पीकर 12 वोल्ट डीसी पे चला सकते हैं। यानी कि आप रश्के में भी लगा सकते हैं, ये टेप यानी कि ट्रैक्टर में भी ये इस्तेमाल हो सकती है और आप यूनिट भी आप इसमें 2 चला सकते हैं। तो बिजली पे आप ये ट्रांसफार्मर ले लें आप 12 वोल्ट डीसी, ये इसी तरह का ये आप इसको यानी कि बिजली में अगर में चलाना हो तो आपके पास ये ट्रांसफार्मर हो। चलाइए इसको प्ले करते हैं। 1
Play by USB drive. तो जी जैसा कि हमारी टेप रिपेयरिंग हो चुकी है मुकम्मल आए, अब हम इसको रिस्टेन करते हैं रश्के में। दोबारा रश्के में लगाकर आपको चेक करवाते हैं। हम इस तरह के 2 स्पीकर लगाएंगे। ये भी स्पीकर हमने दोबारा रिपेयरिंग किया है और एक इसके साथ का रश्के में लगा हुआ है। आए हम इसको दोबारा रिप्ले करते हैं। Play by USB drive. Na कोई हो मैं